नमस्कार दोस्तों, आपका YouTube चैनल ब्रह्म ज्ञान में स्वागत है। आज इस वीडियो में आपको खर्राटे को बंद करने का अचूक उपाय बता रहा हूँ। दोस्तों, कभी कभी सोते वक्त कई व्यक्तियों को खर्राटे आते हैं, जिसे गुजराती में नसकोरा बोलना कहा जाता है। व्यक्ति खुद तो नींद में खर्राटे बुलाता है, लेकिन आजू बाजू में सोए हुए व्यक्तियों की नींद खराब कर देता है। और कभी कभी कई लोगों को खर्राटों की ऐसी आवाज़ आती है कि छोटे बच्चे सोते वक्त डर जाते हैं। दोस्तों, खर्राटे आने के कई कारण हैं। नाक बंद होना, बच्चों में टॉन्सिल और मोटापा, ये मुख्यतर कारण हैं। खर्राटे की परेशानी से छुटकारा पाने के लिए आज मैं आपको अचूक उपाय बता रहा हूँ। इसके लिए पहला उपाय, देसी गाय का घी लाकर रात को सोते टाइम दोनों नाक में एक एक बूंद डालने से पहले ही दिन से खर्राटे आना बंद हो जाते हैं। इस उपाय को लगातार 15 दिन करने से खर्राटों की परेशानी से छुटकारा मिलता है। दूसरा उपाय, रात को सोते टाइम गुनगुने गर्म पानी के साथ एक लहसुन की कली निगल जाने से भी खर्राटे की परेशानी से छुटकारा मिलता है। तीसरा उपाय, हल्दी वाला दूध, रात को हल्दी वाला दूध पीने से भी खर्राटों में फायदा होता है। चौथा उपाय, गुनगुने गर्म पानी में एक चुटकी तज का पाउडर, दालचीनी का पाउडर एक चुटकी मिलाकर रात को सोते टाइम पीने से भी खर्राटे आना बंद होते हैं। इसके साथ साथ आप अगर नाक बंद रहते हैं तो उसकी ट्रीटमेंट कीजिए। बच्चों में टॉन्सिल है तो उसकी ट्रीटमेंट कीजिए। और अगर मोटापा है तो वज़न कम करने की कोशिश कीजिए। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दूसरे लोगों को शेयर कीजिए, जिससे यह ज़रूरी जानकारी दूसरे लोगों को मिल सके। नमस्कार, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, निरोगी रहो।